के आखिरी पहर, जब सारा शहर सो रहा था, मैं अपनी खिड़की के पास बैठा, दूर जलती हुई रोशनियों को देख रहा था। हवा बहुत खामोश थी, मगर मेरे अंदर बेहद सी आवाज़ें जागी रही थी। कुछ ख्वाबों की, कुछ यादों की, कुछ इन बातों की जो कभी कहीं ना जा सकी। मैंने मेज पर रखा अपना पुराना गिटार उठाया, इसकी तारों पर उंगली रखी और एक नरम सी धुन निकली। धुन में कोई लफ्ज़ नहीं था, मगर दिल को लगा जैसे कोई पूरी कहानी। मेरे सामने बैठकर खामोशी से सुना रहा हूँ। मैंने आंखें बंद के और झांक, मुझे वो दिन याद आया जब मैंने पहली बार अपना ख्वाब देखा था। तब जिंदगी आसान लगती थी, आसमान बहुत बड़ा था, रास्ते बहुत खिले थे और दिल को यकीन था कि एक दिन सब कुछ ठीक हो जाएगा। फिर वक्त गुजरता गया, लोग मिले, कुछ साथ रहे, कुछ रास्ते में बिछड़ गए, कुछ ने हौसला दिया, कुछ ने तोड़ दिया, और कुछ ऐसे भी थे जिन्होंने कुछ कहा नहीं, मगर इनकी खामोशी बहुत कुछ सिखा गई। मैंने गिटार एक तरफ रखा और खिड़की खोल दी। बाहर हल्की बारिश शुरू हो चुकी थी, सड़क पर पानी की एक पतली सी तह थी, रोशनी उसमें झलक रही थी। मैंने सोचा शायद जिंदगी भी ऐसी ही होती है, ऊपर से सब कुछ बिखरा हुआ लगता है, मगर अगर गौर से देखो तो हर टूटा हुआ रंग अपनी जगह खूबसूरत होता है। मैंने जैकेट पहनी और घर से बाहर निकल आया, बारिश बहुत तेज नहीं थी, बस इतनी कि चेहरा भीग जाए और दिल जाग जाए। मैं चलता रहा, गली खत्म हुई, सड़क शुरू हुई, फिर शहर की रोशनियाँ आहिस्ता आहिस्ता पीछे रह गई। मैं एक पल पर बेनचा, नीचे दरिया बह रहा था, पानी में शहर की रोशनी टूट कर बिखर रही थी। मेरी लंग के पास खड़ा हो गया, काफी देर तक सिर्फ पानी देखता रहा। फिर दिल ने कहा, तुम कब तक गुजरे हुए वक्त को अपने साथ उठाए फिरोगे? मैंने कोई जवाब नहीं दिया, दिल ने फिर कहा, जो चला गया इसे दुआ दो, जो टूट गया, इसे सबक समझो, जो नहीं मिला इसके लिए अपनी पूरी जिंदगी मत रोक दो। और जो अभी बाकी है इसे देखो, मैंने गहरी सांस ली, बारिश के कतरे चेहरे से नीचे बह रहे थे। पता नहीं वो बारिश थी या आंखों की नमी, मगर इस रात मैंने पहली बार अपने दिल को रोकने की कोशिश नहीं की।
सब होने लगी। आसमान का रंग बदल गया, काली राह नीले रंग में ढलने लगी। पहली रोशनी दूर इमारतों के पीछे से निकल कर सामने आई। मैंने महसूस किया हर रात अपने साथ एक सुबह जरूर लाती है। बस कभी कभी हम रात में इतने उलझ जाते हैं कि सुबह को देखना भूल जाती है। मैं घर वापस आया, कपड़े बदले चाय बनाई और मेज पर बैठ गया। मैंने एक नया सफ़ा खोला, ऊपर लिखा मेरा नया सफर। फिर नीचे लिखना शुरू किया। मैं अब अपने ख्वाबों से शर्मिंदा नहीं होगा, चाहे वो छोटे हों, चाहे लोग इन पर हंसी। चाहे इन्हीं पूरा होने में बहुत वक्त लगे। मैं इन्हीं अपने दिल में जगह दूंगा, क्योंकि ख्वाब सिर्फ वो नहीं जो पूरे हो जाए। ख्वाब वो भी है जो हमें हर सुबह बस्तर से उठने की वजह दे। मैंने कलम न रोका, फिर एक और सतर लिखी। मैं अपने माजी को अपनी सजा नहीं बनाऊंगा। मैंने वो सफ़ा दीवार पर लगा दिया। दिन शुरू हो गया, मैं अपने काम में लग गया, मगर आज हर चीज मुख्तलिफ लग रही थी। वही मेज, वही कमरा, वही काम, मगर मेरे अंदर एक नई कैफियत थी। मुझे लग रहा था जैसे मैंने अपने दिल के अंदर एक बंद दरवाजा खोल दिया है। शाम को मैं शहर के एक पुराने बाजार में गया। वहाँ एक मौसीकी की दुकान गया। वहाँ बहुत सी आवाजें जाग रही थी, कुछ ख्वाबों की, कुछ यादों की, कुछ इन बातों की जो कभी कहीं ना जा सकी। मैंने मेज पर रखा। रात के आखिरी पहर जब सारा शहर सो रहा था, मैं अपनी खिड़की के पास बैठा, दूर जलती हुई रोशनियों को देख रहा था। हवा बहुत खामोश थी, मगर मेरे अंदर बहुत सी आवाजें जागी रही थी। कुछ ख्वाबों की, कुछ यादों की, कुछ इन बातों की जो कभी कहीं ना जा सकी। मैंने मेज पर रखा अपना पुराना गिटार उठाया। इसकी तारों पर उंगली रखी और एक नरम सी धुन निकली। धुन में कोई लफ्ज नहीं था, मगर दिल को लगा जैसे कोई पूरी कहानी मेरे सामने बैठकर खामोशी से सुना रहा हूँ। मैंने आंखें बंद के और चाक मुझे वो दिन याद आया, जब मैंने पहली बार अपना ख्वाब देखा था। तब जिंदगी आसान लगती थी। आसमान बहुत बड़ा था, रास्ते बहुत खिले थे और दिल को यकीन था कि एक दिन सब कुछ ठीक हो जाएगा। फिर वक्त गुजरता गया, लोग मिले, कुछ साथ रहे, कुछ रास्ते में बिछड़ गए। कुछ ने हौसला दिया, कुछ ने तोड़ दिया, और कुछ ऐसे भी थे जिन्होंने कुछ कहा नहीं, मगर इनकी खामोशी
की बारिश शुरू हो चुकी थी। सड़क पर पानी की एक पतली सी तह थी, रोशनी उसमें झलक रही थी। मैंने सोचा शायद जिंदगी भी ऐसी ही होती है, ऊपर से सब कुछ बिखरा हुआ लगता है। मगर अगर गौर से देखो तो हर टूटा हुआ रंग अपनी जगह खूबसूरत होता है। मैंने जैकेट पहनी और घर से बाहर निकल आया, बारिश बहुत तेज नहीं थी, बस इतनी कि चेहरा भीग जाए और दिल जाग जाए। मैं चलता रहा, गली खत्म हुई, सड़क शुरू हुई, फिर शहर की रोशनियां आहिस्ता आहिस्ता पीछे रह गई। मैं एक पल पर पहन जा, नीचे दरिया बह रहा था, पानी में शहर की रोशनी टूट कर बिखर रही थी। मैं रेलिंग के पास खड़ा हो गया, काफी देर तक सिर्फ पानी देखता रहा। फिर दिल ने कहा, तुम कब तक गुजरे हुए वक्त को अपने साथ उठाए फिरोगे? मैंने कोई जवाब नहीं दिया, दिल ने फिर कहा, जो चला गया इसे दुआ दो, जो टूट गया इसे सबक समझो। जो नहीं मिला इसके लिए अपनी पूरी जिंदगी मत रोक दो, और जो अभी बाकी है, इसे देखो। मैंने गहरी सांस ली, बारिश के कतरे चेहरे से नीचे बह रहे थे। पता नहीं वो बारिश थी या आंखों की नमी, मगर इस रात मैंने पहली बार अपने दिल को रोकने की कोशिश नहीं की। मैंने उसे रोने ने दिया याद करने दिया, और फिर खामोश होने दिया। सब होने लगी, आसमान का रंग बदल गया, काली राह नीले रंग में ढलने लगी। पहली रोशनी दूर इमारतों के पीछे से निकल कर सामने आई। मैंने महसूस किया हर रात अपने साथ, एक सुबह जरूर लाती है, बस कभी कभी हम रात में इतने उलझ जाते हैं। कि सुबह को देखना भूल जाती है। मैं घर वापस आया, कपड़े बदले चाय बनाई, और मेज पर बैठ गया। मैंने एक नया सफ़ा खोला, ऊपर लिखा, मेरा नया सफर। फिर नीचे लिखना शुरू किया। मैं अब अपने ख्वाबों से शर्मिंदा नहीं होगा, चाहे वो छोटे हों, चाहे लोग इन पर हंसी, चाहे इन्हीं पूरा होने में बहुत वक्त लगे। मैं इन्हीं अपने दिल में जगा दूंगा, क्योंकि ख्वाब सिर्फ वो नहीं, जो पूरे हो जाए। ख्वाब वो भी है जो हमें हर सुबह बस्तर से उठने की वजह दे। मैंने कलम न रोका, फिर एक और सतर लिखी, मैं अपने माजी को अपनी सजा नहीं बनाऊंगा। मैंने वो सफ़ा दीवार पर लगा दिया, दिन शुरू हो गया, मैं अपने काम में लग गया। मगर आज हर चीज मुख्तलिफ लग रही थी, वही मेज, वही कमरा, वही काम, मगर मेरे अंदर एक नई कैफियत थी। मुझे लग रहा था जैसे मैंने अपने दिल के अंदर एक बंद दरवाजा खोल दिया है। शाम को मैं शहर के एक पुराने बाजार में गया, वहाँ एक मौसीकी की दुकान गया, वहाँ बहुत सी आवाजें जाग रही थी, कुछ ख्वाबों की, कुछ यादों की, कुछ इन बातों की जो कभी कहीं ना जा सकी। मैंने मेज पर रखा। रात के आखिरी पहर जब सारा शहर सो रहा था,
मगर मेरे अंदर बेहद सी आवाजें जागी रही थी। कुछ ख्वाबों की, कुछ यादों की, कुछ इन बातों की जो कभी कहीं ना जा सकी। मैंने मेज पर रखा अपना पुराना गिटार उठाया, इसकी तारों पर उंगली रखी और एक नरम सी धुन निकली। धुन में कोई लफ्ज नहीं था मगर दिल को लगा जैसे कोई पूरी कहानी। मेरे सामने बैठकर खामोशी से सुना रहा हूँ। मैंने आंखें बंद के और चाक मुझे वो दिन याद आया जब मैंने पहली बार अपना ख्वाब देखा था। तब जिंदगी आसान लगती थी, आसमान बहुत बड़ा था, रास्ते बहुत खिले थे और दिल को यकीन था कि एक दिन सब कुछ ठीक हो जाएगा। फिर वक्त गुजरता गया, लोग मिले, कुछ साथ रहे, कुछ रास्ते में बिछड़ गए। कुछ ने हौसला दिया, कुछ ने तोड़ दिया, और कुछ ऐसे भी थे जिन्होंने कुछ कहा नहीं मगर इनकी खामोशी बहुत कुछ सिखा गई। मैंने गिटार एक तरफ रखा और खिड़की खोल दी। बाहर हल्की बारिश शुरू हो चुकी थी। सड़क पर पानी की एक पतली सी तह थी, रोशनी उसमें झलक रही थी। मैंने सोचा शायद जिंदगी भी ऐसी ही होती है, ऊपर से सब कुछ बिखरा हुआ लगता है। मगर अगर गौर से देखो तो हर टूटा हुआ रंग अपनी जगह खूबसूरत होता है। मैंने जैकेट पहनी और घर से बाहर निकल आया, बारिश बहुत तेज नहीं थी, बस इतनी कि चेहरा भीग जाए और दिल जाग जाए। मैं चलता रहा, गली खत्म हुई, सड़क शुरू हुई, फिर शहर की रोशनियाँ आहिस्ता आहिस्ता पीछे रह गई। मैं एक पल पर पहचा, नीचे दरिया बह रहा था, पानी में शहर की रोशनी टूट कर बिखर रही थी। मैं रेलिंग के पास खड़ा हो गया, काफी देर तक सिर्फ पानी देखता रहा। फिर दिल ने कहा तुम कब तक गुजरे हुए वक्त को अपने साथ उठाए फिरोगे? मैंने कोई जवाब नहीं दिया। दिल ने फिर कहा जो चला गया इसे दुआ दो, जो टूट गया इसे सबक समझो, जो नहीं मिला इसके लिए अपनी पूरी जिंदगी मत रोक दो। और जो अभी बाकी है। इसे देखो, मैंने गहरी सांस ली, बारिश के कतरे चेहरे से नीचे बह रहे थे। पता नहीं वो बारिश थी या आंखों की नमी, मगर इस रात मैंने पहली बार अपने दिल को रोकने की कोशिश नहीं की। मैंने उसे रोने ने दिया याद करने दिया और फिर खामोश होने दिया। सब होने लगी, आसमान का रंग बदल गया, काली राह नीले रंग में ढलने लगी। पहली रोशनी दूर इमारतों के पीछे से निकल कर सामने आई। मैंने महसूस किया हर रात अपने साथ एक सुबह जरूर लाती है, बस कभी कभी हम रात में इतने उलझ जाते हैं। कि सुबह को देखना भूल जाती है। मैं घर वापस आया, कपड़े बदले चाय बनाई और मेज पर बैठ गया। मैंने एक नया सफ़ा खोला, ऊपर लिखा मेरा नया सफर। फिर नीचे लिखना शुरू किया। मैं अब अपने ख्वाबों से शर्मिंदा नहीं होगा, चाहे वो छोटे हों, चाहे लोग इन पर हंसी, चाहे इन्हीं पूरा होने में बहुत वक्त लगे। मैं इन्हीं अपने दिल में जगह दूंगा, क्योंकि ख्वाब सिर्फ वो नहीं जो पूरे हो जाए। ख्वाब वो भी है जो हमें हर सुबह बस्तर से उठने की वजह दे। मैंने
मैंने कलम न रोका, फिर एक और सतर लिखी। मैं अपने माजी को अपनी सजा नहीं बनाऊंगा। मैंने वो सफ़ा दीवार पर लगा दिया। दिन शुरू हो गया, मैं अपने काम में लग गया, मगर आज हर चीज मुख्तलिफ लग रही थी। वही मेज, वही कमरा, वही काम, मगर मेरे अंदर एक नई कैफियत थी। मुझे लग रहा था जैसे मैंने अपने दिल के अंदर एक बंद दरवाजा खोल दिया है। शाम को मैं शहर के एक पुराने बाजार में गया। वहाँ एक मौसीकी की दुकान गया। वहाँ बहुत सी आवाजें जाग रही थी, कुछ ख्वाबों की, कुछ यादों की, कुछ इन बातों की जो कभी कहीं ना जा सकी। मैंने मेज पर रखा। रात के आखिरी पहर जब सारा शहर सो रहा था, मैं अपनी खिड़की के पास बैठा, दूर जलती हुई रोशनियों को देख रहा था। हवा बहुत खामोश थी, मगर मेरे अंदर बहुत सी आवाजें जाग रही थी। कुछ ख्वाबों की, कुछ यादों की, कुछ इन बातों की जो कभी कहीं ना जा सकी। मैंने मेज पर रखा अपना पुराना गिटार उठाया, इसकी तारों पर उंगली रखी और एक नरम सी धुन निकली। धुन में कोई लफ्ज नहीं था, मगर दिल को लगा जैसे कोई पूरी कहानी मेरे सामने बैठकर खामोशी से सुना रहा हो। मैंने आंखें बंद के और जाग मुझे वो दिन याद आया, जब मैंने पहली बार अपना ख्वाब देखा था। तब जिंदगी आसान लगती थी, आसमान बहुत बड़ा था, रास्ते बहुत खिले थे, और दिल को यकीन था कि एक दिन सब कुछ ठीक हो जाएगा। फिर वक्त गुजरता गया, लोग मिले, कुछ साथ रहे, कुछ रास्ते में बिछड़ गए, कुछ ने हौसला दिया, कुछ ने तोड़ दिया, और कुछ ऐसे भी थे जिन्होंने कुछ कहा नहीं, मगर इनकी खामोशी बहुत कुछ सिखा गई। मैंने गिटार एक तरफ रखा और खिड़की खोल दी। बाहर हल्की बारिश शुरू हो चुकी थी, सड़क पर पानी की एक पतली सी तह थी, रोशनी उसमें झलक रही थी। मैंने सोचा शायद जिंदगी भी ऐसी ही होती है, ऊपर से सब कुछ बिखरा हुआ लगता है, मगर अगर गौर से देखो तो हर टूटा हुआ रंग अपनी जगह खूबसूरत होता है। मैंने जैकेट पहनी और घर से बाहर निकल आया, बारिश बहुत तेज नहीं थी, बस इतनी कि चेहरा भीग जाए और दिल जाग जाए। मैं चलता रहा, गली खत्म हुई, सड़क शुरू हुई, फिर शहर की रोशनियां आहिस्ता आहिस्ता पीछे रह गई। मैं एक पल पर पहुंचा, नीचे दरिया बह रहा था, पानी में शहर की रोशनी टूट कर बिखर रही थी। मैं रिलंग के पास खड़ा हो गया, काफी देर तक सिर्फ पानी देखता रहा। फिर दिल ने कहा, तुम कब तक गुजरे हुए वक्त को अपने साथ उठाए फिरोगे? मैंने कोई जवाब नहीं दिया, दिल ने फिर कहा, जो चला गया, इसे दुआ दो, जो टूट गया, इसे सबक समझो, जो नहीं मिला, इसके लिए अपनी पूरी जिंदगी मत रोक दो, और जो अभी बाकी है इसे देखो। मैंने गहरी सांस ली, बारिश के कतरे चेहरे से नीचे बह रहे थे, पता नहीं वो बारिश थी या आंखों की नमी, मगर इस रात मैंने पहली बार अपने दिल को रोकने की कोशिश नहीं की। मैंने उसे रोने दिया, याद करने दिया, और फिर खामोश होने दिया। सब होने लगी, आसमान का रंग बदल गया, काली राह नीले रंग में ढलने लगी, पहली रोशनी दूर इमारतों के पीछे से निकल कर सामने आई। मैंने महसूस किया हर रात अपने साथ एक सुबह जरूर लाती है, बस कभी कभी हम रात में इतने उलझ जाते हैं इस सुबह को देखना भूल जाती है।
मैं घर वापस आया, कपड़े बदले, चाय बनाई और मेज पर बैठ गया। मैंने एक नया सफ़ा खोला, ऊपर लिखा मेरा नया सफर। फिर नीचे लिखना शुरू किया। मैं अब अपने ख्वाबों से शर्मिंदा नहीं होगा, चाहे वो छोटे हो, चाहे लोग इन पर हंसी, चाहे इन्हीं पूरा होने में बहुत वक्त लगे। मैं इन्हीं अपने दिल में जगह दूंगा, क्योंकि ख्वाब सिर्फ वो नहीं जो पूरे हो जाए। ख्वाब वो भी है जो हमें हर सुबह बस्तर से उठने की वजह दे। मैंने कलम में रोका, फिर एक और सफर लिखी, मैं अपने माजी को अपनी सजा नहीं बनाऊंगा। मैंने वो सफ़ा दीवार पर लगा दिया। दिन शुरू हो गया, मैं अपने काम में लग गया, मगर आज हर चीज मुख्तलिफ लग रही थी। वही मेज, वही कमरा, वही काम, मगर मेरे अंदर एक नई कैफियत थी। मुझे लग रहा था जैसे मैंने अपने दिल के अंदर एक बंद दरवाजा खोल दिया है। शाम को मैं शहर के एक पुराने बाजार में गया। वहाँ एक मौसीकी की दुकान गया। वहाँ बहुत सी आवाजें जाग रही थी, कुछ ख्वाबों की, कुछ यादों की, कुछ इन बातों की जो कभी कहीं ना जा सकी। मैंने मेज पर रखा